इधर लाइट अच्छा आ रहा है ना। भाई नाइस लुक। लेट मैं लेट थोड़ी होता, सबसे पहले आया मैं। हाँ सबसे पहले आए। पीछे से पहले हो आप। पीछे आया ना। अभी क्या सब खाते पीते जाएंगे अंदर, बातचीत करते, मैं डायरेक्ट सेट पे जाता हूँ। क्या बात है, एक नंबर। एनर्जी बचाता हूँ। भाई इधर इधर इधर। थैंक यू। अभी सच में समझ गए, वेट समझ गए, अरे नहीं नहीं वो टाकला बघावं लागतं मला.